गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडेज़ आर टॉपिक इज़ ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़। यू नो हेल्थ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इफ़ वी आर हेल्थी वी कैन डू एंड वी कैन परफॉर्म एनी वर्क। इफ़ वी आर नॉट हेल्थी देन वी आर नॉट एबल टू परफॉर्म एनी वर्क। सो इन दिस चैप्टर वील स्टडी अबाउट द डिफरेंट डिजीज विच आर कॉज्ड इन द ह्यूमन ऑर्गेनिज्म, इन द ह्यूमन बींग्स, एंड हाउ कैन वी क्योर दैम, देयर प्रिकॉशंस विच वी कैन टेक, एंड द इम्यून सिस्टम। You know, health for a long time was considered a state of body and mind where there is a balance of certain humors. Now, what is health? Health is a condition of well-being of any organisms. Now, come to here. Health is last paragraph. Health is affected. Now, how our health is affected? It is affected basically by genetic disorders like deficiency with which a child is born, or any deficiency of any nutrients, or any defect a child is born or inherited from parent from birth, or due to any infection of any microorganisms, or due to lifestyle. If we are not taking proper food and water, this may also affect our health. Now come to next. The term health is frequently used for everybody. Now you know that students, in this chapter you just have to know that balanced diet is very important for us, personal hygiene is very important, we have to take regular exercises, you have to do proper yoga, proper vaccination, we have to take vaccine or immunized against infectious disease properly, proper disposal of wastage. So these are the introduction part. Now come to here. Now disease. Now what is disease? When the functioning of one or more organ or system of a body is adversely affected. Agar hamari body ki functioning या किसी पर्टिकुलर ऑर्गन की फंक्शनिंग अगर अफेक्ट होती है, देन दैट कंडीशन इज कैरेक्टराइज्ड अंडर डिजीज। इफ़ वी आर नॉट फीलिंग वेल, देन दैट कंडीशन इज नोन एज डिजीज। नॉट डिजीज इज ब्रॉडली क्लासिफाइड इन टू टाइप्स, इन्फेक्शियस एंड नॉन इन्फेक्शियस। इन्फेक्शियस डिजीज कैन ईजिली ट्रांसमिटेड फ्रॉम वन पर्सन टू अनादर, एंड नॉन इन्फेक्शियस आर नॉट ईजिली ट्रांसमिटेड। नॉ कॉमन डिजीज फाउंड इन ह्यूमन्स। नॉ फर्स्ट वी स्टडी अबाउट पैथोजन्स। वॉट आर पैथोजन्स? Disease causing organisms are called as pathogen. Now most parasites are therefore pathogens. Now pathogen kaise hote hain? What pathogens are? What bacteria, viruses, fungi, protozoa, helminth, all these are pathogens. So these pathogens cause disease, and disease causing organisms are called pathogens. Now what they do? Now most parasites are therefore pathogen, as they cause harm to the host by living in or on them. They either enter into the body by various means and multiply, and they interfere with the normal vital activities, and it result into morphological or functional damage. Now pathogens are adept now. Okay, acha aap now come ki beta hum isme sirf different pathogens ke bare mein padhenge aur disease ke bare mein padhenge. Sabse pehle aapke disease ye laga hai typhoid. Acha iska question pucha ja sakta hai कि टाइफॉइड बेसिकली किसकी वजह से होता है, इसका कॉजिटिव एजेंट कौन है? इसका कॉजिटिव एजेंट है सेल्मोनेला टाइफी, इसकी वजह से होता है। ये क्या है? एक तरह का बैक्टीरिया है। ये कहाँ पे एंटर करे? जनरली एंटर्स इन द स्मॉल इंटेस्टाइन थ्रू कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर, एंड माइग्रेट टू द ऑर्गन्स थ्रू ब्लड। नाउ व्हाट आर देयर सिम्टम्स? हाई फीवर, वीकनेस, स्टमक पेन, कॉन्स्टिपेशन, हेडेक और लॉस ऑफ एपिटाइट, मतलब भूख कम लगना, इसके सिम्टम्स हैं। ये क्या करेगा? इंटेस्टाइन में जाके उसको प्रोलीफ्रेट करेगा, मीन्स वहाँ पे वो पोर्स बनाएगा, और जैसे वो पोर्स बनाएगा तो हमारी तबीयत बहुत बिगड़ेगी, और कई बार क्या हो सकता है, इट मे बी फेटल ऑल्सो। टाइफाइड को कन्फर्म करने के लिए या डायग्नोस करने के लिए टेस्ट भी होता है, जिसको हम विडाल टेस्ट कहते हैं, ठीक है ना। अब आगे आइए निमोनिया। निमोनिया किसकी वजह से होता है? इट इज़ बेसिकली कॉज्ड बाय स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। ये किसको अफेक्ट करते हैं? ये बेसिकली एल्वुलाय ऑफ लंग्स को अफेक्ट करता है ना। व्हाट इज एल्वुलाय? दीज आर द एयर फिल्ड सैक्स। हमने देखा होगा लंग्स के अंदर एल्वुलाय होते हैं जो एयर से भरे रहते हैं, तो ये वहाँ जाके क्या करेगा? उसको अफेक्ट करेगा। वहाँ पे क्या करेगा? जिसकी वहाँ पे क्या करेगा? ये उसके फंक्शन को उसके फंक्शन में इंटरफेयर करेगा, जिससे क्या होगा? हमें फीवर होगा, चिल होगा, कफ होगा और हेडेक होगा, और क्या होगा?
अ हेल्थी पर्सन अक्वायर्स द इन्फेक्शन, और उसको इन्फेक्शन कैसे फैलता है, ये बेसिकली बाय इनहेलिंग. हम जब सांस लेते हैं, जैसे कोई छींक वीक देता है ड्रॉपलेट, तो उसके ड्रॉपलेट्स को अगर हम इनहेल कर लेते हैं उसकी वजह से फैलता है, या बाय यूजिंग यूटेंसिल्स ऑफ द इन्फेक्टेड पर्सन. और इसके जो और अनदर एग्जाम्पल्स जो बैक्टीरिया के वो है डिसेंट्री, प्लेग और डिप्टीरिया, ठीक है ना. अब वायरसेस के हैं, हम वायरसेस में पढ़ेंगे कॉमन कोल्ड. ना कॉमन कोल्ड किसकी वजह से होता है, इट इज़ बेसिकली ड्यू टू राइनो वायरस. राइनो वायरस एक तरह का वायरस है, इट इज़ अ ग्रुप ऑफ वायरस. एंड इसमें क्या होता है, नोज इज इन्फेक्टेड एंड रेस्पिरेटरी पैसेज इज ऑल्सो इन्फेक्टेड बट नॉट द लंग्स. नॉट द कॉमन कोल्ड इज, कॉमन कोल्ड में वॉट हैपन इन कॉमन कोल्ड, इसमें नेजल डिस्चार्ज होता है, हमारा गला सोर डॉट, हमारा गला ख़राब हो जाता है, हॉर्सेस, हमारी आवाज़ भी बहुत अजीब सी हो जाती है, कफ होता है, हेडेक होता है, टायर्डनेस होता है, और 3 से 7 दिन तक चलता है. ड्रॉपलेट्स, हम कैसे इससे इन्फेक्टेड हो जाते हैं, जैसे किसी इन्फेक्टेड पर्सन ने, इन्फेक्टेड पर्सन ने ड्रॉपलेट्स को स्नीज किया या कफ किया या उसने छींका, और अगर हमने इनको इनहेल किया तो हम उससे कंटेमिनेटेड हो जाते हैं. और जैसे कुछ यूटेंसिल्स आपने यूज़ कर लिया, उसे कोई ऑब्जेक्ट यूज़ कर लिया इन्फेक्टेड पर्सन के, उस लिए. अब अगला एग्जांपल है मलेरिया का. मलेरिया किसकी वजह से होता है, मेनली मलेरिया इज़ कॉज ड्यू टू प्रोटोजोआस की वजह से. कौन सा प्रोटोजोआ इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर दैस, प्लाज्मोडियम इज़ रिस्पॉन्सिबल. कौन से प्लाज्मोडियम की कौन कौन सी स्पीशीज़ है, वाइवैक्स, मलेरिया, फैल्सीपैरम. और जो सबसे मैलिग्नेंट जो मलेरिया होता है, सबसे ख़तरनाक मलेरिया, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा सीवियर आपको फीवर होता है और बहुत ज़्यादा आपकी मतलब तबीयत ख़राब रहती है, वो होता है फैल्सीपैरम में. अब हम इसकी प्लाज्मोडियम की लाइफ साइकिल पढ़ेंगे. प्लाज्मोडियम क्या करेगा, हमारी बॉडी में एंटर करेगा. इन द ह्यूमन बॉडी किस फॉर्म में करेगा, इसकी जो इन्फेक्शियस फॉर्म है वो कौन सी है, स्पोरोजाइट्स है. प्लाज्मोडियम की कौन सी इन्फेक्शियस स्टेज है, स्पोरोजाइट है. जैसे ही मस्कीटो ने बाइट किया तो मस्कीटो की लार्वा से स्पोरोजाइट्स हमारी बॉडी के अंदर एंटर कर जाएंगे. और कौन सी मस्कीटो की वजह से होता है, बेसिकली इट इज़ ड्यू टू फीमेल एनोप्लीस. ये पैरासाइट क्या करेगा, इनिशियली मल्टीप्लाई करेगा कहाँ पे, हमारी लिवर सेल के अंदर. फिर आफ्टर लिवर सेल के बाद इट गोज़ टू द RBCs, वहाँ पे भी इट अगेन डिवाइड एंड रपच्चर द RBCs. देयरफोर इट इज़ ऑल्सो अफेक्टिंग द RBCs. RBCs क्या करेगी, RBC को अफेक्ट करने से हमारा क्या होगा, RBC का काउंट कम हो जाएगा, ब्लड की कमी हो जाएगी, जिसकी वजह से फिर क्या होगा, RBC जैसे ही रपच्चर होगी तो उसमें से एक टॉक्सिक निकलेगा जिसको हीमोजोइन कहते हैं. क्या कहते हैं, हीमोजोइन कहते हैं. और जिसकी वजह से हमें क्या आता है, चिल फीवर आता है. क्या आता है, इतने ठंडे ठंडे जो फीवर होते हैं ना, हमें इतनी ठंड लग के हमें जो बुखार आता है, वो मेनली किसकी वजह से आता है, होमोजोइन की वजह से ही आता है. और ये फीवर कम से कम हमें 3 से 4 दिन चलेगा. व्हेन अ फीमेल एनोप्लीस मॉस्किटो बाय एन इन्फेक्टेड पर्सन, दीज पैरासाइट इनटू द मॉस्किटो बॉडी एंड अंडरगो फर्दर डेवलपमेंट. अभी पैरासाइट क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा और वापस के स्पोरोजाइट्स बनाएगा, और दे आर स्टोर्ड इन द सलाइवरी ग्लैंड. कैसे होगा, देखो ये स्पोरोजॉइट जैसे ही मस्कीटो ने काटा, स्पोरोजॉइट्स हमारी बॉडी में गए, बॉडी के बाद ये लिवर सेल में आए, वहाँ पे भी इन्होंने असेक्सुअली डिवाइड हुए, मींस इन्होंने अपना नंबर इंक्रीज करा. फिर ये इसके बाद RBC में गए, इन्होंने RBCs को भी अफेक्ट किया. RBCs को अफेक्ट करने के बाद क्या क्या, RBCs जैसे ही रपच्चर हुई उसमें से एक कंपाउंड निकला जिसको हीमोजोइन कहते हैं. हीमोजोइन की वजह से हमें क्या हो रहा है, ठंडे ठंडे बुखार आ रहे हैं, चिल फीवर्स आ रहे हैं. फिर वहाँ से क्या गया, किसी इस इन्फेक्टेड पर्सन को किसी फीमेल एनोप्लीस ने काटा, तो क्या हुआ, ये जो ये जो है बाइट की वजह से जो पैरासाइट है ये मस्कीटो की बॉडी में गया. फिर मस्कीटो की बॉडी में इसने डिवाइड किया, मस्कीटो की बॉडी में डिवाइड करने के बाद ये मस्कीटो के जो सलाइवरी ग्लैंड्स हैं वहाँ चले गया. मस्कीटो की जो सलाइवरी ग्लैंड्स में क्या होता है, ये स्पोरोजॉइट्स जो होते हैं वह इकट्ठे रहते हैं, वहाँ स्टोर्ड रहते हैं. When these mosquito bites a human, the sporozoites introduce into his or her body, therefore initiating the event mentioned above. इसी तरह ये अपनी साइकिल को रिपीट करता रहेगा. तो हम कह सकते हैं कि मलेरिया पैरासाइट रिक्वायर्स 2 होस्ट, एक तो ह्यूमन है और एक मस्कीटो है, अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए. तो हम कह सकते हैं कि जो फीमेल एनोप्लीस मस्कीटो है ये एक तरह से वेक्टर की जैसे काम करता है. कैसे काम करता है, ट्रांसमिटिंग एजेंट या वेक्टर. वेक्टर मीन्स ट्रांस, कैसे मतलब,
सर आपको एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो आप किसी बस से जाएंगे या कार से जाएंगे, तो वैसे ही क्या करता है फीमेल एनोप्लीज़ क्या है, एक तरह से वेक्टर है या एक कैरियर है, ये उस मस्किटो को अफेक्ट नहीं कर रहा है ना, ये मस्किटो को अफेक्ट नहीं कर रहा है। अब आगे आइए, देखिए लाइफ साइकिल, देखिए लाइफ साइकिल बता रखा है कैसे मस्कीटो ने बाइट किया और इस स्पोरोजोइट इसके अंदर चले गए, फिर ये देखो यहाँ पर आए लिवर सेल्स में आए जब इन्होंने डिवाइड किया, और फिर यहाँ पे ये आरबीसी के अंदर एक्सेक्सुअली असेक्सुअली डिवाइड करके बाहर निकले हैं, फिर ये इसने असेक्सुअली आरबीसी में डिवाइड भी किया है और आरबीसी को बर्स्ट किया है जिसकी वजह से हमें फीवर होता है, फिर ये आगे जाके इसने गैमेटोसाइट्स बनाए, मेल या फीमेल बन सकते हैं, अब मेल और फीमेल गैमेटोसाइट्स में कुछ भी हो सकता है, मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है, ये दोनों क्या करेंगे, अब इस इन्फेक्टेड पर्सन को किसी मस्कीटो ने काटा है तो ये दोनों इसकी गैमेटोसाइट्स की बॉडी में चले गए, इसकी मस्कीटो की बॉडी में जाने के बाद फर्टिलाइजेशन हुआ इसकी इंटेस्टाइन के अंदर, फिर बाद में ये मस्कीटो की इंटेस्टाइन से सलाइवरी ग्लैंड में चले गए और वहाँ पे ये स्टोर हो गए स्पोरोजाइट्स की फॉर्म में, जैसे ही मस्कीटो ने किसी नॉन इन्फेक्टेड पर्सन को काटा तो ये स्पोरोजाइट अगेन उसकी बॉडी में इंट्रोड्यूस हो गए हैं, ठीक है ना, इन दिस वे दिस लाइफ साइकिल कंटिन्यूज। आगे है एंटामीबा हिस्टोलिटिका, ये भी एक प्रोटोजोआ है, इसकी वजह से क्या होता है एम्बिबाइसिस होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं कॉन्स्टिपेशन है ना, एब्डोमिनल पेन होता है, क्रैम्स होते हैं मतलब गांठे वगैरह बन जाती है, स्टूल बार बार फ्रेश होने जाना पड़ता है, और एक्सेस ऑफ म्यूकस और ब्लड क्लॉट्स निकलते हैं, इसके लिए मेनली इसका कैरियर कौन है हाउस फ्लाइज है, जैसे ऊपर वाले का कौन है वेक्टर किसके वेक्टर कौन है फीमेल एनोप्लीज है, वैसे इसका वेक्टर कौन है हाउस फ्लाइज है, और बेसिकली ये कैसे फैलता है इन्फेक्टेड फूड से फैलता है, अगर ईट और ड्रिंक कंटेमिनेटेड फूड एंड वाटर देन इट लीड्स टू एम्बिबाइसिस। अब है एस्केरियसिस, एस्केरियसिस किसकी वजह से होता है एस्केरीज की वजह से होता है, एस्केरीज को क्या कहते हैं राउंड वॉर्म भी कहते हैं, और एक वुचेरिया होता है जिसे हम फिलेरियन वॉर्म कहते हैं, ये दोनों एग्जाम्पल किसके हैं हेलमिंथ्स के हैं, हेलमिंथ्स कौन कौन से एग्जाम्पल हैं, एक तो है वुचेरिया और एक एस्केरीज, एस्केरीज क्या कहता है एस्केरियसिस, और वुचेरिया करता है फिलेरियसिस या एलिफेंटेसिस, ठीक है ना। एस्केरीसिस में क्या होता है इंटरनल ब्लीडिंग होने लग जाती है, मसल्स में पेन होता है, फीवर होता है, बहुत थकावा महसूस करता है इंसान, एनेमिक हो जाता है, और इंटेस्टाइनल पैसेज में भी ब्लॉकेज हो जाते हैं, इसके जो एग्ज हैं ये एक्सक्रीट होते हैं फीकल मेटल के थ्रू, और ये कंटेमिनेट कर देते हैं किसको सॉइल प्लांट को या वाटर को जहाँ पे भी ये प्रेजेंट होते हैं, अगर हेल्दी पर्सन इस वाटर को या फूड को खाता है तो उसकी वजह से उसकी बॉडी में ये एस्केरियसिस अगेन एंटर हो जाता है। अब ये एलिफेंटियसिस या फिलेरियसिस, एलिफेंटियसिस फिलेरियसिस इज मेनली कॉज बाय वुचेरिया ब्रोंकाइटिस या मलाई ओके। द फिलेरियर वॉर्म ये क्या होता है स्लोली डेवलपिंग क्रोनिक इन्फ्लामेशन ऑफ द ऑर्गन इन विच दे लिव फॉर मैनी ईयर्स, जहाँ पे भी ये रहता है वहाँ पे क्या करता है हल्की है बहुत ही जलन पैदा करता है, इसमें क्या होता है जेनाइटल ऑर्गन्स अफेक्टेड हो जाते हैं जिसकी वजह से बहुत सारी डिफॉर्मिटीज आ जाती है। दिस पैथोजन इज ट्रांसमिटेड टू द हेल्दी पर्सन थ्रू बाइट ऑफ फीमेल मॉस्किटो की वजह से होता है, इसका मतलब वेक्टर कौन है इसमें फीमेल मॉस्किटो, मीन्स इट इज़ नॉट अफेक्टिंग द फीमेल मॉस्किटो द फंजाई। आगे आते हैं फंजाई के एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल है माइक्रोस्पोरम ट्राइकोफाइटोन एपिडर्मोफाइटोन, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर रिंग वॉर्म्स विच इज़ वन ऑफ द मेन कॉज ऑफ इट। तो ये रिंगवॉर्म्स और ये रिंगवॉर्म्स में क्या होता है दाद वगैरह पड़ जाते हैं तो वो चीज़ पढ़ेंगे हम इसमें। इसमें क्या होता है स्किन नेल्स और स्काल्प अफेक्टेड होते हैं और वहाँ पे लीजन्स पड़ जाते हैं छाले हो जाते हैं और वहाँ बहुत इचिंग मतलब जलन होती है, हीट और मॉइस्चर जैसे उस पर लगता है वो फंगस ग्रो करना स्टार्ट कर देता है और फिर हमारी स्किन के अंदर वो फैलता जाता है। रिंगवॉर्म्स आर जनरली अक्वायर्ड फ्रॉम सॉइल और बाय टॉवल्स क्लोथ्स और इवन बाय कॉम्स ऑफ इन्फेक्टेड इंडिविजुअल। इन सब से बचने के लिए सबसे बेटर है कि आप अपना पर्सनल और पब्लिक हाइजीन मेंटेन रखें और क्लीन बॉडी को क्लीन रखें, क्लीन वाटर ड्रिंक करें, फूड करें, वेजिटेबल और फ्रूट्स को धो के खाएं अच्छे से। पब्लिक हाइजीन में है कि आप जो वेस्ट का है उसका प्रॉपर डिस्पोजल करें, एक्सक्रीटा का प्रॉपर डिस्पोजल करें, आप प्रोडक्ट क्लीनिंग करवाएं अपने आसपास की और जो डिसइंफेक्शन ऑफ वाटर रिजर्वर्स को भी करवाएं, पूल्स को करवाएं, टैंक्स को करवाएं, ठीक है ना, हाइजीन मेंटेन रखें।
नाउ दीज आर ये सब दे रखा है. अब हम आगे अगला टॉपिक पढ़ेंगे इम्यूनिटी इन द नेक्स्ट क्लास.